हेलो फ्रेंड, मैं आया हूँ आज सुबेदारगंज रेलवे स्टेशन का न्यू बिल्डिंग जो बन रही है। आप वो देख सकते हैं, ये सब कंस्ट्रक्शन चालू है। यहाँ पे बिल्डिंग बनने का काम, नया स्टेशन बन रहा है। ये मतलब बिल्डिंग, स्टेशन की बिल्डिंग बन रही है। यहाँ पे कार्य प्रगति पर है। ये सब कार्य हो रहा है यहाँ पे, देख सकते हैं आप लोग। पिलर खड़ा हो गया है, ढाला जा रहा है, ऊपर से ढलाई हो रही है, सीधा कार हो रहा है। ये सब सुबेदार के रेलवे स्टेशन का कार है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।